Student, today we see the next topic, that is the functions of different parts of the PLC. In the different parts, we see the first, that is the CPU, central processing unit. Okay, see, this is the block diagram of the processor section of the PLC. Okay, processor section, that is the CPU. In this we see the, that is the CPU will be connected to the ROM, RAM input and output. This is the address bus, address bus connected, control bus connected and data bus. Okay, the detailed explanation of this or the description of the CPU or central processing unit we see in the notes form one by one. Okay, so see the CPU is the heart of PLC. Then CPU control, monitors and supervises all the operation within the PLC. Okay, CPU क्या है? PLC का जो है heart माना जाता है. Okay, उसके बाद में CPU का function क्या क्या है? वो control करता है, monitor करता है और supervise करता है जो भी operations है उसको within the PLC. Okay, the CPU makes a decision and executes control instruction based on the program instruction in the memory. CPU क्या कर सकता है? Decision भी दे सकता है और execute भी कर सकता है जो भी instruction है PLC के. Okay, instruction based on program instruction in a memory. जो भी memory में क्या है आपके program instruction है उसको जो है execute भी कर सकता है और जो है अपना decision भी वो दे सकता है. Okay, next point देखो. The processor has a three operating modes. Okay, three operating modes है. उसमें से first है programming mode. Okay, अभी programming mode किसके लिए use करते हैं? In this mode, processor allows the user to make a changes in the program, including entry and editing. Means ये जो programming mode है, हम लोग किस लिए use करते हैं? जो भी user है, उसमें वो program में क्या कर सकता है? चेंज कर सकता है, जैसे कि एडिट कर सकता है प्रोग्राम या फिर इंक्लूडिंग एंट्री भी उसकी क्या कर सकता है, एडिट कर सकता है. ओके, आफ्टर दैट इज सेकंड इज द रन मोड. इन रन मोड वी सी, इन दिस मोड प्रोसेसर अलाउज द यूजर टू एग्जीक्यूट अ लैडर प्रोग्राम. अभी जो है रन मोड में क्या होता है, जो है प्रोसेसर क्या करता है, यूजर को अलाउ करता है लैडर प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए. ओके, और ये जो लैडर प्रोग्राम है हम लोग जो है नेक्स्ट यूनिट है इसका उसमें देखेंगे. उसके बाद में नेक्स्ट है आपका मोड, दैट इज आरईएम मोड. ओके, इसमें क्या होता है, दिस इज अ रिमोट मोड. आरईएम मीन्स इट इज द रिमोट मोड. इन दिस मोड The processor is placed in a remote mode. इसमें क्या होता है, जो भी processor है वो remote mode में चला जाता है. Okay, the user is allowed to edit the program. User क्या कर सकता है, program जो है edit कर सकता है, उसमें क्या कर सकता है, changes भी कर सकता है and make the changes in the program. Okay, these are the three modes used in, that is central processing unit. Okay, see the next topic, it is the memory. Okay, this is the diagram for memory organization of the room. Okay, next part of the PLC, it is memory. In that we see the first, it is other functions, then numerical data, then counter status, timer status, output input status, input in image status, and then user memory, ladder, logic, programming. Okay, this part is the storage memory and this part is the user memory RAM. Okay, and this one is the 00 to 17 is the bit address. Okay, so see in this, the first point is that the function and organization of the room. First function of this रोम इज दैट फॉर द स्टोरेज ऑफ द प्रोग्राम. जो है हम लोग रोम किस लिए यूज करते हैं, स्टोरेज ऑफ द प्रोग्राम. सेकेंड फंक्शन है मेन प्रोग्राम
and the other program necessary for operation of PLC. ओके, जो भी रोम है उसका नेक्स्ट फंक्शन क्या है, जो भी मेन प्रोग्राम है या फिर अदर प्रोग्राम्स है वो इम्पोर्टेंट रहते हैं पीएलसी के ऑपरेशन के लिए. ओके, नेक्स्ट फंक्शन है द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द डेटा एंड द इंफॉर्मेशन मेमोरी इज कॉल्ड द मेमोरी मैप. ओके, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है डेटा का या फिर इंफॉर्मेशन है मेमोरी में, ओके, उसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इट इज अ मेमोरी मैप. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें फंक्शन में ही वोलेटाइल एंड नॉन वोलेटाइल मेमोरी आर टू टाइप्स ऑफ मेमोरी यूज इन पीएलसी. पीएलसी में दो टाइप्स की मेमोरी यूज करते हैं, वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल. ओके, जो भी नॉन वोलेटाइल है, नॉन वोलेटाइल मेमोरीज आर जनरली यूज फॉर स्टोरिंग यूजर प्रोग्राम. ओके, जो भी नॉन वोलेटाइल मेमोरी है वो हम लोग किस लिए यूज करते हैं, जो भी यूजर प्रोग्राम है उसको स्टोर करने के लिए. ओके, सो दैट प्रोग्राम्स कैन रिटेन ड्यूरिंग द पावर फेल्योर. वो क्यों करते हैं, क्योंकि अगर पावर फेल्योर हुआ तो जो अपना प्रोग्राम है वो फिर से क्या होना चाहिए, रिटेन मीन्स फिर से वो एग्जीक्यूट होना चाहिए. ओके, सो नेक्स्ट है इसमें ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेमोरी दैट आर जनरली यूज इन पीएलसीज आर फॉलोज. तो दो मेमोरीज हम लोग यूज करते हैं, एक तो रैम है और दूसरा है रोम. ओके, नेक्स्ट है उसमें ही जो भी इनपुट इमेज स्टेटस है और आउटपुट इमेज स्टेटस है, एरिया आर द लोकेशन वेयर बाइनरी डेटा विल एक्टिवेट रियल वर्ल्ड आर स्टोर. इसमें जो है इनपुट और आउटपुट इमेज स्टेटस जो है उसमें क्या होता है, जो भी बाइनरी डेटा है हम लोग जो भी रियली एक्टिवेट करना चाहते हैं वर्ल्ड को, ठीक है, वो इसमें स्टोर्ड होते हैं. जो भी बाइनरी डेटा है हम लोग एक्टिवेट करना चाहते हैं वो इनपुट और आउटपुट इमेज स्टेटस में स्टोर रहते हैं. ओके, उसके बाद में जो टाइमर स्टेटस है या फिर एक्यूमुलेटेड वैल्यूज एंड प्रीसेट वैल्यूज आर स्टोर्ड इन द थर्ड सेक्शन ऑफ द मेमोरी. ओके, जो टाइमर जो है स्टेटस, ठीक है, उसमें क्या होता है, एक्यूमुलेटेड वैल्यू और प्रीसेट वैल्यू जो है वो स्टोर्ड होती है. उसके बाद में जो काउंटर स्टेटस है, काउंटर स्टेटस, एक्यूमुलेटेड वैल्यू एंड प्रीसेट वैल्यू आर स्टोर्ड इन अ फोर्थ सेक्शन ऑफ द मेमोरी. ओके, तो वो जो भी काउंटर स्टेटस है या फिर एक्यूमुलेटेड वैल्यू है वो कहाँ पे स्टोर्ड होती है, फोर्थ सेक्शन ऑफ दिस मेमोरी. ओके, देन फिफ्थ सेक्शन में क्या होता है आपके, दैट इज द नंबर सिस्टम कन्वर्जन, दैट इज द न्यूमेरिकल डेटा. ओके, सो दिस इज द डिटेल डिस्क्रिप्शन ऑफ मेमोरी एंड ऑल्सो सी इन अ नोट्स फॉर्म. सो सी द मेमोरी इज इन नोट्स फॉर्म. दिस इज द फंक्शंस एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ रोम फंक्शन. ओके, फॉर फर्स्ट इट इज फॉर स्टोरेज ऑफ प्रोग्राम, सेकेंड मेन प्रोग्राम एंड अदर प्रोग्राम नेसेसरी फॉर द operation of PLC. Then next, the organization of data and information in memory is called as a memory map. Volatile, non-volatile memories are the two types of memory used in the PLC. Non-volatile memory are generally used for the storing user program so that the program can retain during the power failure. Then different types of the memory that are generally used, that is the ROM and RAM. Okay, after that we see that is input image status and the output image status area are the location where binary data will activate real world are stored. Timer status, accumulated values and preset values are stored in the third section of the memory. Counter status, accumulated value and the preset value are stored in the fourth section of the memory. And the fifth section is used for the number system conversion. This is the notes form. Detailed explanation. So the topic will be end today. So thank you.